क्या आपके पास भी है एक ब्लूटूथ डिवाइस और आप कॉल पे बात करते हुए आपका दोस्त कहता है कि भाई तेरी आवाज़ नहीं आ रही है, क्या टॉयलेट से बात कर रहा है क्या? तो ये वीडियो आपके लिए है। हो सकता है आपके पास, मेरे पास रियलमी का डिवाइस है, हो सकता है आपके पास कोई और डिवाइस भी हो और आपको भी सेम प्रॉब्लम आ रही हो। तो आपको कुछ नहीं करना है, कमेंट सेक्शन में एक लिंक पिन कर दूंगा, वहाँ से आपको इस ऐप को डाउनलोड कर लेना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद जब भी आपको ये प्रॉब्लम आए कॉल पे, आप इस ऐप के अंदर जाके सिंपली इसमें ऑन ऑफ का ऑप्शन है, उन दोनों को ट्राई कर सकते हैं। तो इससे ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वाली वीडियो में। बाय बाय।